From today, we will learn Java programming language. Okay. So I am sharing my screen. Okay. So we'll start with introduction. History of Java. Okay. Java is a programming language which was developed by Sun Microsystems in the year 1995. James Gosling is known as father of Java. Before Java, it was named as OAK, but OAK was already registered company, so they changed the name to Java. इसमें ये सिर्फ ऊपर की तीन lines हैं, वो हमारे बहुत काम की है. ये interviews में पूछा जाता है. Java is a programming language which was developed by Sun Microsystems. किसने develop किया है? कौन से year में किया है? Okay? इतना आपको ध्यान में रखना है. और फादर ऑफ जावा किसको बोला जाता है? तो जेम्स गॉसलिंग को बोला जाता है. इतना ध्यान में रखना है. जावा इज ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड, क्लास बेस्ड, सिक्योर्ड, जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. अब यहाँ पे हमें समझना है कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मीन्स क्या. ओके, तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मीन्स जावा इज अ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. जावा क्या है? ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है. वेयर एवरीथिंग इन जावा इज इन द टर्म्स ऑफ ऑब्जेक्ट. ऑब्जेक्ट की टर्म्स में रहेगा, कुछ भी होगा वो. ओके, क्लास बेस्ड. क्लास क्या होता है? क्लास इज अ ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट विच हैव कॉमन प्रॉपर्टीज. ओके, secured. It is secured language because everything is in the form of object. General purpose programming language. अब हम देखेंगे applications of Java. There are mainly four types of applications. Standard application. दूसरा है web application. तीसरा है एंटरप्राइज एप्लीकेशन और जो लास्ट है वो है मोबाइल एप्लीकेशन. वी विल सी फर्स्ट स्टैंडर्ड एप्लीकेशन. स्टैंडर्ड एप्लीकेशंस को स्टैंडर्डलोन एप्लीकेशन भी बोल सकते हैं. दे आर ऑल्सो नोन एज डेस्कटॉप और विंडोज बेस्ड एप्लीकेशंस टू. Example, antivirus, media player are the examples of standalone application or standard applications. Notepad bhi hoga, any other examples. Okay, or any other application. Web application second. Also known as server-side app. Applications that runs on server-side and create dynamic page is called web application. Okay, JSP, Java Server Pages, Spring, etc. Are some technology used for creating web application in Java. Iske examples are Flipkart, .com, Amazon.com, etc. Technology used for server-side programming are Servlet, JSP, and Spring. Okay. Enterprise application, security. अब security कहाँ कहाँ पे आता है? Banking में आता है, है ना? So it is distributed in nature. Example, banking application. ओके, अभी देखा हमने. इट हैज एडवांटेजेस लाइक हाई लेवल सिक्योरिटी लोड बैलेंसिंग. सो ईजेबी एंटरप्राइज जावा बींस इज यूज्ड फॉर एंटरप्राइज एप्लीकेशन फॉर जावा. सो हियर व्हाट इज ईजेबी? ईजेबी का फुल फॉर्म क्या है? एंटरप्राइज जावा बींस. ईजेबी इज अ सर्वर साइड सॉफ्टवेयर एलिमेंट दैट शोज बिजनेस लॉजिक of an application. Okay.
Mobile application, fourth one. Android. We can develop application like WhatsApp, Instagram, etc. These are examples of mobile application. Now we will take our first Hello World program. Okay. Class. Hello. World. ये थोड़ा बड़ा कर लो कैसे दिखेगा. ये ओपन करने के बाद कर्ली ब्रेसेस क्लोज करने का हर टाइम, नहीं तो भूल जाते कितने हुए. ओके सो पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन स्ट्रिंग वर्क्स semicolon. Okay, so here what is class? Class is a keyword. Okay, hello world is a identifier. Hello world is a identifier. Class is a keyword. Public is a access specifier. Static is a keyword. Okay, void is a return type. Okay, main method. Okay, ye string ka s hai, ye hamesha capital hi rehna chahiye. It should be always capital, नहीं तो एरर आएगा. जावा इज अ केस सेंसिटिव लैंग्वेज, तो यहाँ कहीं पे भी ये वाला एस कैपिटल होना चाहिए, ये वाला होना चाहिए. ओके, सिस्टम का एस कैपिटल होना चाहिए ऑलवेज, नहीं तो एरर आएगा, क्योंकि जावा केस सेंसिटिव लैंग्वेज है इसलिए. ओके, सिस्टम क्या है? क्लास. आउट क्या है? ऑब्जेक्ट. प्रिंट एलन इज अ मेथड. चलो अब रन करते हैं, इसको पहले सेव कर लेते हैं. हेलो वर्ल्ड डॉट जावा. सेव कैसे करना है वो समझ लीजिए यहाँ पे देख के. ओके, कभी भी क्लास का नेम डॉट जावा लिख के ही सेव करना है. Already exist? Yes. कर देते. Windows आप CMD open करेंगे. Okay. Run कैसे करना है वो बता रही हूँ. Okay. मैं build E. CD. हर्षादी G होगा शायद. Java C. हेलो क्लास का नेम हेलो वर्ल्ड डॉट जावा, फाइल का नेम. ओके, ये फाइल का नेम है इसलिए एंटर. ज
जावा क्लास का नेम हेलो वर्ल्ड, एंटर आया आउटपुट हमारा हेलो वर्ल्ड प्रिंट होके आया. ओके सो यहाँ पे हमने प्रिंट एलएन यूज किया है. एलएन क्यों यूज होता है? क्योंकि नेक्स्ट लाइन के लिए हम जस्ट प्रिंट लिखे तो भी ये रन होगा का? तो यस होगा. ओके सो प्रिंट हमने जस्ट प्रिंट लिखा है. ओके अभी हम रन करके देखते. ओके हमें फिर से करना पड़ेगा. चौबस्ती जावा आया आता है वैसे भी, बट क्या होता है एलएन यूज करने के बाद कर्सर हमारा नेक्स्ट लाइन पे चला जाता है. बस थैंक यू इतना ही था.